हाय फ्रेंड, जय गोपाल जय गोमाता। तो बहुत दिन पर आज भी आपण से गोटे वीडियो आसूची जमती कि किसी सेलर अच्छा से सेल करने को चाहते तो तांको गाई जेहेतु सेल करार अच्छे तो मोर कर्तव्य रही कि आपण पाखे पहुँचेगा। तो आपण मैंने कौन करूँ कि वीडियोटी को पूरा देखु, वीडियो को पूरा देखिले जानीपर कि गाई कंडीशन कौन कौन केते प्राइस आउ डिटेल सब जिन शेयर करी। तो आपण मैंने वीडियो को पूरा देखु, पूरा देखले जानीपर कौन क्वालिटी अच्छी सब जानवे। तो एमती तीनोटी सेलर जे पठे ये वीडियो रे आपण पाइबे तीनोटी गाई जोटा कि से बिकिया चाहते। तो आपण एरिया रे जदि गाई थिबो माने आपण डायरेक्ट जाई विजिट करेंगे, विजिट करिकी जाई गाईटी को किनबे। तो चलतु वीडियो को पूरा देखिया पूर्व आप सब्सक्राइब कर दिंतु वीडियोटी को, आउ लाइक करूँ, कमेंट करूँ, शेयर करूँ। प्रथम गाईटी पठे गंजाम गोपालपुर। तो गंजाम जिले में जो मैंने अच्छा से मैंने गोपालपुर जानी थे। तो सेठी जड़े भाई गाई बिका चाहते जमती कि गाईटी को देखिपार गाईटी पूरा फर्स्ट लैक्टेशन। तो प्रथम लैक्टेशन गाई जदि आपको दरकार ताले आपण ए गाई को देखिपारे कहीं ए गाईर कंडीशन भी भल अच्छी। आपन को देखो आप बहुत लोग कला गाई खोजती, बहुत लोग नाली गाई खोजती। तो से हिसाब से आप डायरेक्ट जाकि देखु। तो ये गाईर किछिटा से डिटेल्स देइचंती जमती कि तांको हिसाब रे ए गाईटी दउची 10 ରୁ 12 लीटर क्षीर दब। आउ शायद बाछुरी पकई साथिबो कि कोन। तो आपण तांको कॉल कले जानि परिबे। तो प्रथम लैक्टेशन गाईटी तो सेर प्राइस भी रखिछंती 40,000 टंका कहचंती आउ नेगोशिएबल। माने आपण जेतो जिबे सेठी पहुंचीबे तो 40,000 से कहउछन। तो आपण जाई पहुंचंतु, तापर देखंतु गाई जदि आपनको पसंद आसिला ताहाले आपण बार्गेनिंग करि परिबे आ प्राइस को घटई पारे। तो ता फल गोटे चाषी को भी फायदा हम, आपन को भी फायदा हम। आपन घर पाखे गोटे भल गाई आप खोजुवा जो गाई सेटा मिल जाव। तो आपण मैंने निश्चय डिस्क्रिप्शन नंबर नियंतु, तांको डायरेक्ट कांटेक्ट करंतु। तो बहुत लोग कॉल मते कर दउचंती किंतु डिस्क्रिप्शन ने जो देखिए गोपालपुर गंजाम जोटा लिखाई तो से नंबर रे कॉल करंतु। तो आपण डायरेक्ट तांको कांटेक्ट करि पारिबे। तो नेक्स्ट गाईटी पठे कटक नरसिंहपुर। तो तांकर बहुत अर्जेन्सी अच्छी तो बिका चाहते कहीं आजिका डेट्रे ओडिशा रे तो डेयरी फार्मिंग करिया बहुत मुश्किल। से बहुत लोग निज अर्जेन्सी रे बिकुचंती गाई। तो आपण मानकु जदि को भी फार्मर को सपोर्ट करियार अछि तो अर्जेन्सी रे आपण तांको हेल्प करंतु। माने जानतु जदि आपण को गाई किनिबार अछि तो आपण जाई तांको संगे भेट करंतु। तांको डिस्क्रिप्शन ने नंबर मिल जिवो, तांको कांटेक्ट करिया एड्रेस पचारतु आ एड्रेस विजिट करंतु। जमती कि से गाईर किछिटा डिटेल देइचंती। तो से तांको हिसाब रे एटा होची 9 लीटर क्षीर दउची ए मिल्किंग कैपेसिटी जर्सी ब्रीड रो। तो आपन को जर्सी गाई दरकार जदि 9 लीटर क्षीर माने कम क्षीर हिसाब रे तो आपण एको नै परिबे। तार प्राइस भी से कहिचंती 35,000 टंका। तो 35,000 टंका रे जर्सी गाई जदि 9 लीटर क्षीर हिसाब रे आपण नबा को चाहउचंती ताले 35,000 दियंतु, गाईटी को नै जानतु। तो मे भी तांको संगे कांटेक्ट कलापर आप नेगोशिएट करेंगे। तो आपको गाई जदि पसंद कटक नरसिंहपुर एरिया रे जदि जे गाई खोजुचंती से डायरेक्ट जाई विजिट करें। तो नेक्स्ट गाईटी पठे जगतसिंहपुर प्रॉपर जगतसिंहपुर एरिया रे जो माने अछंती से माने जाई ए गाई देखि परिबे। तो जगतसिंहपुर से पठे जोटार किछिटा डिस्क्रिप्शन भी देइछन, से बहुत आगु पठे किंतु मु शायद पकई पारिनी तांको वीडियो। एमती किछि किछि जो माने सेलर अछन ताकर पकई हुए ना कि ना बहुत सारा सेलर जते वीडियो पठाते मु ही जानि पारे ना कोटा केबे आसिला। तो सेति पई टिके मे भी लेट हुए। किंतु आपन को जदी जगतसिंहपुर एरिया रे जदी गाई खोजिबार खोजुचंती ताले ए गाई रे जाई परिबे। तो से गाईर किछिटा डिटेल देइचंती जेमती कि 9 मंथ गर्भ अछि गाईर आ 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी आ सी होची सेकेंड लैक्टेशन। तो आपण 9 मंथ गर्भ आ 10 लीटर मिल्किंग कैपेसिटी जदि गाई खोजुचंती ताले ए गाई ऊपर जाई परिबे। आउ सेकेंड लैक्टेशन आउरी भी बढ़िया। तो आपण ताकू नै परिबे। आ से प्राइस भी कहचंती 30,000 टंका रे आपण ए गाईटी को नै परिबे। तो आपण माने जानतु डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन नंबर नियंतु जगतसिंहपुर रो। तो सिटी डायरेक्ट तांको कांटेक्ट करंतु। ए गाईटी को देखुथिबे ए गाईर देखंतु चेर कंडीशन देखंतु परफेक्ट पोजीशन अच्छे। आ मिल्किंग होची 14 लीटर भलिया दबो। तो 13 ରୁ 14 होची मिल्किंग कैपेसिटी। देखंतु थर्ड लैक्टेशन। तो आपण मानको जदी दरकार कना मेल कप माने मेल बाछुटे पकेजी। तो आपण मानको जदी
तो आपण मानक जदि ए गाईटे दरकार ताले आपण माने विजिट करंतु कहीं 2 ରୁ 4 दिन है पकई तो वर्तमान देखिपार कंडीशन आगु को बहुत भल हम तो यार प्राइस वर्तमान अच्छी 36,000 टका तो जो मैंने आसवे तापर देखिए नेगोशिएट करें तो गाई को देखूँ गाईटी जदि आपको पसंद अच्छी ताला आप डिस्क्रिप्शन में मो नंबर व्हाट्सएप रे मेसेज करूँ आपको पूरा डिटेल्स यार पठे दिज्व आज वीडियो आपण मानक केमी लगे आपण मैंने कमेंट करेंगे कहीं ओडिशा रे डेयरी फार्मिंग करवा सत्तर बहुत मुश्किल तो आपण मैंने कमेंट करूँ कौ कौ उपर प्रॉब्लम आपन को हो से उपर मु मे भी आहरी अधिका डीपली एक्सपेरिमेंट करी आपण संगे शेयर करी वीडियो और आज वीडियो रे जो गाई माने अच्छा सेल पे तो आपण मैंने सपोर्ट करूँ गाई किनिया पे हेल्प करूँ कि पाखे जदि किए गाई किनिया चाहते ये वीडियो देखातु से लोकेशन ने पठातु आओ गाई किणातु तो चलतु पुणी भेट गोटे नुआ वीडियो से पर्यंत जय गोपाल जय गोमाता।